बिल्ली का न्याय। एक वन में एक पेड़ की खोह में एक चकोर रहता था। उस पेड़ के आसपास कई पेड़ और थे जिन पर फल व बीज उगते थे। उन फलों और बीजों से पेट भरकर चकोर मस्त पड़ा रहता। इसी प्रकार कई वर्ष बीत गए। एक दिन उड़ते उड़ते एक और चकोर सांस लेने के लिए उस पेड़ की टहनी पर बैठा। दोनों में बातें हुई। दूसरे चकोर को यह जानकर आश्चर्य हुआ कि वह केवल पेड़ों के फल व बीज चुगकर जीवन गुजारता रहा था। दूसरे चकोर ने उसे बताया, भाई दुनिया में खाने के लिए केवल फल और बीज ही नहीं होते, और भी कई स्वादिष्ट चीज़ें हैं, उन्हें भी खाना चाहिए। खेतों में उगने वाले अनाज तो बेजोड़ होते हैं, कभी अपने खाने का स्वाद बदलकर तो देखो। दूसरे चकोर के उड़ने के बाद वह चकोर सोच में पड़ गया। उसने फैसला किया कि कल ही वह दूर नजर आने वाला खेतों की ओर जाएगा। उस अनाज नाम की चीज का स्वाद चख कर देखेगा। दूसरे दिन चकोर उड़कर एक खेत के पास उतरा। खेत में धान की फसल उगी थी। चकोर ने कोपले खाई। उसे वह अति स्वादिष्ट लगी। उस दिन के भोजन में उसे इतना आनंद आया कि खाकर तृप्त होकर वहीं आंखें मूंद कर सो गया। इसके बाद भी वह वहीं पड़ा रहा, रोज खाता पीता और सो जाता। 6-7 दिन बाद उसे सूंघ आई कि घर लौटना चाहिए। इस बीच एक खरगोश घर की तलाश में घूम रहा था। उस इलाके में जमीन के नीचे पानी भरने के कारण उसका बिल नष्ट हो गया था। वह उसी चकोर वाले पेड़ के पास आया और उसे खाली पाकर उसने उस पर अपना अधिकार जमा लिया और वहाँ रहने लगा। जब चकोर वापस लौटा तो उसने पाया कि उसके घर पर तो किसी और का कब्जा हो गया है। चकोर क्रोधित होकर बोला, ए भाई, तू कौन है और मेरे घर में क्या कर रहा है? खरगोश ने दांत दिखाकर कहा, मैं इस घर का मालिक हूँ। मैं 7 दिन से यहाँ रह रहा हूँ। यह घर मेरा है। चकोर गुस्से में फट पड़ा और 7 दिन भैयों, मैं इस खोह में कई बरसों से रह रहा हूँ। किसी भी आसपास के पक्षी या चौपाए से पूछ ले। खरगोश चकोर की बात काटता हुआ बोला, सीधी सी बात है, मैं यहाँ आया, यह खोह खाली पड़ी है और मैं यहाँ बस गया। मैं क्यों अब पड़ोसियों से पूछता फिरूं? चकोर गुस्से में बोला, वाह, कोई घर खाली मिले तो क्या इसका ये मतलब हुआ कि उसमें कोई नहीं रहता? मैं आखिरी बार कह रहा हूँ कि शराफत से मेरा घर खाली कर दो, वरना खरगोश ने भी उसे ललकारा, वरना तू क्या कर लेगा? यह घर मेरा है, तुझे जो करना है कर ले। चकोर सहम गया और वह मदद और न्याय के फरियाद लेकर पड़ोसी जानवरों के पास गया। सबने दिखावे की हूँ की, परंतु ठोस रूप से कोई सहायता करने सामने नहीं आया। एक बूढ़ी पड़ोसी ने कहा, ज़्यादा झगड़ा बढ़ाना ठीक नहीं होगा। तुम दोनों आपस में कोई समझौता कर लो। पर समझौता की कोई सूरत नजर नहीं आई थी, क्योंकि खरगोश किसी शर्त पर खोए छोड़ने को तैयार नहीं था। अंत में लोमड़ी ने उन्हें सलाह दी, तुम दोनों किसी ज्ञानी ध्यानी को पंच बनाकर अपने झगड़े का फैसला उससे
करवा लो। दोनों को यह सुझाव पसंद आया। अब दोनों पंच का तलाश में इधर उधर घूमने लगे। इसी प्रकार घूमते घूमते वे दोनों एक दिन गंगा किनारे आ निकले। वहाँ उन्हें जप तप मगन में एक बिल्ली नजर आई। बिल्ली के माथे पर तिलक था, गले में जनेऊ और हाथ में माला था लिए मृग छाल पर बैठी हुई वह पूरी तपस्वी लग रही थी। उसे देखकर चकोर व खरगोश खुशी से उछल पड़े। उन्हें भला इससे अच्छा ज्ञानी ध्यानी कहाँ मिलेगा। खरगोश ने कहा, चकोर जी, क्यों न हम इससे अपने झगड़े का फैसला करवाएं। चकोर पर भी बिल्ली का अच्छा प्रभाव पड़ा था, पर वह जरा घबराया हुआ था। चकोर बोला, मुझे कोई आपत्ति नहीं है, पर हमें जरा सावधान रहना चाहिए। खरगोश पर तो बिल्ली का जादू चल गया था। उसने कहा, अरे नहीं, देखते नहीं हो, यह बिल्ली सांसारिक मोह माया त्याग कर तपस्वी बन गई है। सच्चाई तो यह थी कि बिल्ली उन जैसे मूर्ख जीवों को फंसाने के लिए ही भक्ति का नाटक कर रही थी। फिर चकोर व खरगोश पर और प्रभाव डालने के लिए वह जोर जोर से मंत्र पढ़ने लगी। खरगोश और चकोर ने उसके निकट आकर हाथ जोड़कर जयकारा लगाया। जय माता दी, जय माता दी, माता जी का प्रणाम किया। बिल्ली ने मुस्कुराते हुए धीरे से अपनी आंखें खोली और आशीर्वाद दिया। आयुष्मान भव। तुम दोनों के चेहरे पर चिंता की लकीरें हैं। क्या कष्ट है तुम्हें, तुम बच्चों? चकोर ने विनती की। माता, हम दोनों के बीच एक झगड़ा है। हम चाहते हैं कि आप उसका फैसला करें। बिल्ली ने पलकें झपकाई। हरे राम, तुम्हें झगड़ा नहीं करना चाहिए, प्रेम और शांति से रहो, उसने उपदेश दिया और बोली, खैर बताओ तुम्हारा झगड़ा क्या है। चकोर ने मामला बताया। खरगोश ने अपनी बात कहने के लिए मुंह खोला ही था कि बिल्ली ने पंच उठाकर उसे रोका और बोली, बच्चों, मैं काफ़ी बूढ़ी हूँ, ठीक से सुनाई नहीं देता, आंखें भी कमज़ोर है, इसलिए तुम दोनों मेरे निकट आकर मेरे कान में जोर से अपनी अपनी बातें कहो, ताकि मैं झगड़े का कारण जान सकूं और तुम दोनों का न्याय दे सकूं। जय श्री राम। वे दोनों भक्त लीन बिल्ली के बिल्कुल निकट आ गए ताकि उसके कानों में अपनी अपनी बात कह सके। बिल्ली का इसी प्रकार की तलाश थी। उसने म्याऊं की आवाज़ लगाई और एक ही झपटे में खरगोश को चकोर का काम तमाम कर दिया। फिर वह आराम से उन्हें खाने लगी। कहानी से सीख, दो के झगड़े में तीसरे का ही फायदा होता है, इसलिए झगड़ों से दूर रहें।